काफी बड़ी बस है लेकिन भर चुकी है यहां पायदान पे खड़ा होना मना है होती है येलो वहाँ तक खड़ा हो सकता है बंदा लेकिन यहाँ कैफियत ये है कि ड्राइवर रियायत कर लेते हैं कि येलो पट्टी तक भी खड़ा कर लेते हैं येलो पट्टी से एक कदम आगे तरीबन से स्टॉप भी है इसी पोर्शन का वाकई कुछ क्योंकि मेरी बहन का बेटा डॉक्टर शाह इक्राम किसी भी हिस्से में जाऊँ या मुल्क के किसी हिस्से में जाऊँ व कैनेडा हो वाह पाकिस्तान हो तो मुझे तरज नहीं होता है कि क्या होगा कैसे करूँगी क्योंकि तो ख़दोखाल रास्ते के मैंने समझे देखे फिर समझे और समझ के फिर मैंने उनको याद भी किया तो अब मेरे दिल से वो निकल गया डर अल्हम्दुलिल्लाह वो पीछे रह गया थोड़ा सा अब हम आगे जा रहे हैं बसों में सफ़र करते हैं ये ख्याल रखना चाहिए कि बस कौन सी सिमित में जा रही है यानी नॉर्थ बॉन्ड जा रही है या ईस्ट बॉन्ड या वेस्ट बॉर्ड जो भी आपका मतलब हो वा, वा, मतलूबा डायरेक्शन हो वो आपके हाथ में जब आप सीख रहे हैं शहर के सदोकार तो आपके हाथ में होना चाहिए कि आपको किस सिम जाना जा रही थी अपनी मंजिल पर उसी तूफान में एक गैर मुल्की खड़ा हुआ था यूरोपिया लग रहा था वो बेचारा चढ़ा बस में और उसने ड्राइवर से जब पूछा रास्ता तो ड्राइवर ने कहा तुम अपोजिट साइड में खड़े हुए हो उस समय जाके खड़े हो तो वहां आएगी बस और पता नहीं कितनी देर में आई हो तो बस परदेशियों के लिए चाहे वो से भी आए हों ये बड़ी तकलीफ देह चीज होती है तो मौसम अच्छा हो तो कोई बात नहीं है दो घंटे भी बंदा खड़ा और छह जो थे वो चल पड़े वो आप देख सकते हैं उसकी वीडियो मौजूद है में की वो, वो चले जा रहे हैं छह अपराध लेकिन उनमें से च... चला वो बना के एक हफ्ता तक उनके निशान आते फिर शिकारी कुत्तों ने उनकी जगह ढूंढी और उनको आगाह किया कि यहाँ पे वेट में वो मर चुके थे क्योंकि लड़की भी अजीब थी और बाक़ी जो थे वो तो अता पता ही नहीं चला कि वो गए तब तो। क्योंकि पहुँच तो नहीं सका होगा कोई भी माइनस थर्टी फाइव में ये मेरा यकीन है अल्लाह रहान करे बस सब पे रहम करें सब पे फजल करें आमीन